बॉलिंग है सोनू बेटा बॉलिंग है। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ, मैं क्या करता हूँ। जल्दी जाओ। साले जब तुमको खांसी या खांसी से मार रहा है तुमको दवा खा के आना चाहिए, यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जाओ। मैं क्या करता हूँ। ए आउट है, आउट। हार साला नहीं खेलेंगे, खांसी के नाम पे चीटिंग करता है। बेटा तुम बैटिंग किया है तो ये भी बैटिंग करेगा, खेलना तो पड़ेगा ही। तारीफ